लोग कह रहे हैं हम केजरीवाल को गिरफ्तार करेंगे, मैं उनको कहना चाहता हूँ मेरे को तो गिरफ्तार कर लोगे, मेरी आवाज को कैसे दबाओगे, मेरी आवाज को कैसे रोकोगे? आप मुझे गिरफ्तार कर लो, मोदी जी मेरे को गोली मार दो, केजरीवाल मर जाएगा, लेकिन आपके नींद के अंदर भी आपको मेरी आवाज सुनाई देगी, आपके कानों में मेरी आवाज गूंजेगी। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। आकाशवाणी का गोदी केंद्र है। अब आप गोदी मीडिया से मुख्य समाचार सुनिए। तो ये अरविंद केजरीवाल का पुराना वीडियो है, मगर आज अरविंद केजरीवाल जेल में है तब जाके वीडियो वायरल हो रहा है और लोगों को कहना है कि अरविंद केजरीवाल जो बोल रहे थे वो बिल्कुल सच्चे हो गया, क्योंकि भाजपा सरकार ने आज की डेट में उनको जेल के अंदर डाल दिया है। अरे हाँ भाई हाँ। ऐसे में आप अरविंद केजरीवाल का आलोचक या प्रशंसक हो सकते हैं, मगर एक बात आपको मानना पड़ेगा कि अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली के अंदर जिस तरह से स्वास्थ्य और शिक्षा में काम किए हैं, वो ऐसा अपने देश के अंदर किसी भी राज्य में कोई भी मुख्यमंत्री नहीं किया है। समझ रहे हो आप समझ रहे हो? क्योंकि दिल्ली के अंदर जो सरकारी स्कूल है, ऐसा फैसिलिटी अपने देश के अंदर किसी भी प्राइवेट स्कूल में भी नहीं मिलेगा। और जो दिल्ली के अंदर मोहल्ला क्लिनिक है, उसमें आम पब्लिक को जिस तरह से दवा होता है मुफ्त में, वो एक सराहनीय बात है। ऐसे में आप आलोचक या प्रशंसक हो सकते हैं, मगर आपको भी बात मानना पड़ेगा। अच्छा हमको सिखा रही। मगर सवाल ये नहीं है, सवाल यह है कि क्या भाजपा सरकार चुनाव से पहले पूरे विपक्ष के नेता को जेल के अंदर करना चाहती है और एक तरफा चुनाव जीतना चाहती है, या फिर लोकतंत्र को खत्म करना चाहती है? क्योंकि आज के डेट में विपक्षी नेताओं को भाजपा सरकार ने जिस तरह से टारगेट कर रही है, ये देखते हुए ऐसा ही लग रहा है कि अपने देश के अंदर लोकतंत्र खतरे में पड़ने जा रहा है। सही पकड़े हैं। क्योंकि 50 दिन के अंदर अपने देश के अंदर 2 मुख्यमंत्री जेल के अंदर जा चुके हैं। ऐसे में सबको पता होगा कि नेता कोई भी हो, पक्ष का हो या विपक्ष का हो, ईमानदार नहीं हो सकता है, या वो मंदिर में जाके कसम खाए कि हम ईमानदार है, तो उस पर विश्वास करना अपने आप में धोखा देने जैसा बात होगा। मगर भाजपा सरकार जो एक नारा दिया है कि इस बार 400 पार, वो अब कामयाब होते दिखाई दे रहा है, क्योंकि 2 मुख्यमंत्री को जेल में डाल दिया है और अभी 5 मुख्यमंत्री है जिसको डालने के लिए वो भाजपा सरकार टारगेट बना रही है। राहुल गांधी, अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव, MK स्टालिन, ममता बनर्जी और उद्धव ठाकरे को अगर ये भाजपा सरकार जेल के अंदर डाल देती है तो 400 क्या 543 लोकसभा का सीट 24 में जीतकर एक विश्व रिकॉर्ड बना देगी और लोकतंत्र को खत्म करके एक राजतंत्र स्थापित कर देगी। तो आपको भाजपा की इस नियत और नीति के ऊपर आपका विचार क्या है, जरूर बताइएगा। और ये भी बताइएगा कि क्या भाजपा में सब ईमानदार नेता है, ईमानदार मुख्यमंत्री है, केवल विपक्ष में ही भ्रष्टाचार है? इस पे अपना जरूर विचार दीजिएगा। नमस्कार। जनता माफ नहीं करेगी। क्योंकि मोदी जी 2024 जीत रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जरूर देखेंगे क्या सोचेंगे, क्या बोलेंगे।